हेलो हेलो। सबसे पहले आप सबका धन्यवाद। हमारे रहमान शेफ का, महेंद्र जी का, उस्मान जी का, वालिद जी, गुयाल जी। अभी हम लोगों की भी ये पहली मुलाकात है। इससे मतलब ये नहीं कि हम लोग पहले मिल चुके हैं। बिलाल से भी मेरी सेकंड मुलाकात है, कल भी हम लोग मिले थे। ठीक है, तो अभी हम लोग भी आपस में इतना मिल नहीं पाए हैं। अब जैसे इन लोगों ने इतनी तारीफ कर दी, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, आप जैसे आप लोग हो, हम भी वैसे ही हैं। हमने जो किया आप लोग भी कर सकते हो। ठीक है ना, हो सकता है आप में से कई लोग मेरे साथ फेसबुक पे हो, यूट्यूब पे हो, आपको फेस से ना पता चले। लेकिन अगर आप सर्च करेंगे मुझे, मैं आराम से आपको गूगल पे मिलूंगा, यूट्यूब पे मिलूंगा। ठीक है, लेकिन मैं हूँ आपके उत्तरांचल का ही हूँ, आपके गढ़वाल से ही हूँ। ठीक है, तो हमने जैसे शेफ ने बताया कि शेफ ने शुरुआत करी थी एज अप्रेंटिसशिप, तो मैंने भी एक एज अप्रेंटिसशिप ही शुरुआत करी थी। क्योंकि आप लगाओगे, घरवाली लोगों के पास इतना तो पैसा होता नहीं कि अपने बच्चों को 4 लाख 5 लाख रुपए खर्च करके कुछ कोर्स करवाएं। तो एक साथ साथ जैसे इसी मतलब कि यही एक मेरे भी दिल में था कि हम कुछ ऐसा करें। तो बिलाल जुड़ा मेरे साथ। बिलाल की जो सिंस हॉस्पिटैलिटी है, इनकी भी मैं काफी हेल्प करता हूँ, ये भी मेरी काफी हेल्प करते हैं कि आपके जो भी हमारे बच्चे हैं उन स्टूडेंट को आगे ट्रेनिंग के लिए या किसी भी नए फील्ड में उनको इंट्रोड्यूस करने के लिए। अभी फिलहाल मैं आपका मौजिक मसूरी में हूँ। और इससे पहले मैं आपका गूगल में था, गूगल गुड़गांव, जो इनकी पहली यूनिट थी आपकी गुड़गांव में। आपके लिए गूगल एक नया नाम होगा। हम जैसे कि एक हमारी कंपनी थी कंपास, कंपास इंडिया। तो इनकी सबसे प्रीमियम साइट है ये आपकी गूगल। तो मैंने ही वो स्टार्ट किया था। ऑलमोस्ट मैंने 2 ही साल वहां काम किया, मैं ही शेफ था वहां पे। और फिर मुझे लगा कि नहीं, आपको चेंज करना चाहिए, क्योंकि जब तक चेंज नहीं होगा, विस्तार नहीं होगा, तो कैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो मकसद ये है कि हमारे जितने भी उत्तराखंड के भाई लोग हैं उन लोगों को आगे बढ़ाना, मेनली यूथ के लिए। ठीक है ना, अब हम लोग तो इतने एज पे आ जाते हैं, 30 साल 32 साल 40 साल। लेकिन जो हमारे जो बच्चे लोग होते हैं, जो अभी हमारे 10वीं में है 12वीं में है, उनको एजुकेट करना, उनको बताना कि एक्चुअल में है क्या, और उसी कड़ी को आगे बढ़ाते रहना, और अपने जितने भी उत्तराखंड के लोगों को उनको ज्वाइंट करके रखना हमारा। अगर